नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर सरोज कुमार और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीडियाट्रिक्स एंड पेरेंटिंग वीडियोस। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। आज इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे नवजात शिशु में होने वाले हिकअप्स यानी हिचकी की। इसके क्या कारण हैं और इसके क्या उपाय हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे शरीर में हमारे पेट और छाती के बीच एक मांसपेशी की चादर होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं, और किसी भी कारण से जब इस डायफ्राम में इरिटेशन होता है तो इसी से हिचकी होती है। नवजात शिशु में यह हिचकी का होना काफ़ी सामान्य है, काफ़ी कॉमन है, और इसका कोई भी बुरा असर नवजात शिशु पे नहीं पड़ता है। जब हम बच्चे को दूध पिलाते हैं तो उसके कारण जो उसका पेट है उसमें तनाव होता है, गैस्ट्रिक डिस्टेंशन होता है, जिसके कारण बच्चे का डायफ्राम इरिटेट होता है और उसके कारण ये हिचकी होती है। कई बार बच्चा दूध पीने के दौरान बहुत ज़्यादा रोता है, उसके कारण दूध के साथ साथ हवा भी उसके पेट में जाती है तो और भी गैस्ट्रिक डिस्टेंशन होता है। उस केस में और भी हिकअप्स यानी हिचकी होने की संभावना रहती है। या बच्चा बहुत भूखा होने के बाद दूध पीता है, उस समय भी वह बहुत तेज़ी से दूध पीता है और दूध के साथ साथ वो हवा भी पेट के अंदर पी लेता है। तो ये हिचकी नवजात शिशु में काफ़ी कॉमन है और इससे परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो अब हम लोग इसके उपाय के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला और महत्वपूर्ण ये जानना ज़रूरी है कि ये हिचकी से बच्चों में कोई हानि नहीं होती और ये स्वतः कुछ समय बाद ख़त्म हो जाता है। अगर ऐसा नहीं होता है तो आप अपने बच्चों को दूध पिलाने के बाद कंधा पे रखें और उसे डकार दिलाएं, उसके पीठ को सहलाएं। इससे क्या होगा कि दूध पीने के दौरान जो हवा उसके पेट में गई है वो बाहर निकल जाएगा और जो गैस्ट्रिक डिस्टेंशन है वो कम हो जाएगा, तो हिचकी स्वतः खत्म हो जाएगी। दूसरी चीज़ है, आप बच्चों को गोद में बैठाकर भी उसके पीठ को सहला सकते हैं, इससे भी बच्चे को आराम मिलता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उस समय बच्चों का ध्यान आप दूसरी तरफ डिस्ट्रैक्ट कर दें। बच्चे को गाना सुनाएं, बच्चों के साथ बात करें, खेलें, म्यूजिक सुनाएं, इससे उसका ध्यान डिस्ट्रैक्ट होगा और हिचकी स्वतः खत्म हो जाएगी। कई बार आप बच्चों का ध्यान दूसरे तरफ आकर्षित करने के लिए पेसिफायर का भी यूज़ कर सकते हैं। पेसिफायर देने से बच्चा कूल एंड काम हो जाता है और हिचकी स्वतः खत्म हो जाती है। तो नटसेल में यह है कि नवजात शिशु में यह हिचकी का आना सामान्य बात है और इससे बच्चों में कोई परेशानी नहीं होती और ये स्वतः कुछ समय बाद ख़त्म हो जाता है। लेकिन कभी भी ऐसा हो कि बच्चों में हिचकी लगातार बनी रहे या उसके कारण बच्चों में कोई और परेशानी होती है तो आप अपने पीडियाट्रिशियन से ज़रूर संपर्क करें, सलाह लें। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसे ज़रूर शेयर करें एवं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।